दोस्तों, क्या आपको भी किसी को यौन करते हुए देखकर यॉर्निंग होता है ना? पर ये क्यों होता है? यॉर्निंग ये एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स एक्शन है जहां हमारा मुंह वाइडली ओपन होकर लंग्स में बहुत सारी हवा भरता है और फिर उसके बाद एक्सहेल भी करता है। यॉर्निंग ये प्रोसेस ह्यूमंस और एनिमल्स में भी कंटेजियस है, यानी कि अगर आप किसी को यॉर्न करते हुए देख रहे हो तो आपको भी यॉर्निंग होती है। और एक स्टडी के मुताबिक ये माना गया है कि ये एक अच्छी बात है, यानी कि कंटेजियस यॉर्निंग से एम्पैथी और बॉन्डिंग रिफ्लेक्ट होती है और जिनको कम यॉर्निंग होती है उस इंसान में कम एम्पैथी होती है, ऐसे कहा गया है। जैसे बहुत लोगों को किसी को रोते हुए देखकर भी रोना आता है और किसी को हंसते हुए देखकर भी हंसना आ जाता है, और ये यॉर्निंग भी उसी की तरह होता है। क्या आपको भी ये वीडियो देखकर यॉर्निंग हुआ? मुझे कमेंट्स में जरूर बताना।